प्रभु, लोग छत पे कपड़े सुखा रहे हैं। बारिश कराओ। प्रभु, रात के 8 बज गए। अरे बारिश कराओ। प्रभु, सुबह हो गई है, लोग काम पर जा रहे हैं। बारिश करा दो, बारिश करा दो। प्रभु, लड़कियां मार्केट में घूम रही है। बारिश कराओ, बारिश कराओ। ये क्या हो गया? प्रभु, पृथ्वी लोग पर सब शादी में भोज खा रहे हैं। बारिश करा दो। प्रभु, लोग गर्मी से परेशान होकर छत पर सो रहे हैं। बारिश कराओ। प्रभु, अब तो पृथ्वी लोग पर बाढ़ आ गया। अच्छा, अब तो बारिश बंद कर दीजिए। और करो बारिश। प्रभु प्रभु, स्कूल का टाइम हो गया है, बच्चा अभी तक सो रहा है। क्या बात कर रहे हैं? अरे बारिश बंद करो, बच्चे स्कूल जाएंगे।